इसका ग्राफिक्स कार्ड ख़राब हो जाए तो एक्सटर्नल कैसे लगाना। इसका हमने कवर उतार लिया और ये कोई भी ग्राफिक्स कार्ड आप इस्तेमाल करना चाहें, ये ग्राफिक्स कार्ड हमने लिया और ये हमने लाग निकाल दिया इसका। और ये वाली जो है स्लॉट, ब्लैक वाली स्लॉट में हमने लगाना है। ये देखना है कि हमने इसे लगाते वक्त ज़बरदस्ती नहीं करनी, क्योंकि इसका लाग भी टूट सकता है। ये देखें, अभी हमने ये लाग लगा दिया और ये वाली ग्राफिक्स कार्ड की केबल यहाँ पे लगाएंगे हम और ये सिस्टम